चलिए दोस्तों, आपको टाटा ट्रक का इंजन प्लेट बताते हैं कहाँ होता है। बाहर से भी बताएंगे, अंदर से भी कैबिन का सीट हटा के देखा जाता है, पर बाहर से दिखाएंगे। चेचिस है ना, चेचिस के ऊपर देखा जाता है। यहाँ आना है और इधर यहाँ आसपास देखना है, इसी के आसपास रहता है। देखिए वहाँ दिख रहा है, दिख रहा है जो कैसा हुआ है, वही है, वही है, यही रहता है, यही है। देखिए यही टाटा ट्रक।